ये भारत बेंच का गाड़ी है, इसमें वाइपर काम नहीं कर रहा है। तो ये वाइपर का खोला है हमने, ये वाइपर का रोड है पूरा। ये साइड ऐसा लॉक है और एक साइड से लॉक टूट गया है। ये लॉक यहाँ पे लगता है। तो अभी इसका जुगाड़ करने वाले हैं, वो आपको दिखाते हैं। ये अपना जुगाड़ है, ये फिटिंग करने वाले हैं।